we just feel a part of the entire love that both of them deserve. So presenting Jahnvi and Ishan to you, ladies and gentlemen. Whoa! Okay. Okay. This is the first time I think Jahnvi has been on stage. Ishan has already been through the promotion of a feature film. Jahnvi, when I asked you earlier on today that what are you feeling, nervous, excited, and you want to share with everyone what your immediate emotion is? Now I'm feeling nervous now that I'm in front of all of you all, but I'm excited. I'm excited to share this with you all. Yeah, that's about it. I can't direct you anymore. Now everything is on your own. Now you have to say whatever you feel like. No, I'm excited. I'm really nervous. I'm happy that my family is here and my dad's here. And yeah, I'm excited. I'm nervous though. Ishan. I think we all knew that this is a momentous occasion for all of us, but till just this moment right now, I didn't feel the heartbeat, but all that's going on right now is that thing. So, I mean, do you remember the first time that you all saw Sairat? And then when we told you that we were adapting it, do you remember that feeling that when you walked out of that screening, what you felt? I think she saw it before me. Yeah, I saw it with mom at home, and I remember watching it and telling mom that I wish that this was my first film. I wish I could do something like it. And me and mom had this big discussion about how even she wanted a role like this for me. And then you called, and then it happened. Well, that just says that, you know, you have to really put it out there. You never know what happens. Yeah. And do you remember your feeling? Yeah, for me, it was a little different because I'd met with Shashank before and we'd already been, meeting and hanging out and sort of getting to know each other because I really loved his previous work. Humpty had come out then, Badrinath had not. And one fine day, he called me up and he said that I'm going for a screening of Sairat. And will you drive with me? And I did. And on the way, he told me that, you know, I really want to make this film with you. And I was like, huh? And then I went on to see the film. And of course, I was completely, completely taken in and consumed by it. And it took me a while to come out of the feeling and then sort of register that, oh, this is a film that he wants to make with me in it. And when that really sunk in, the only thing I really felt was excitement because if it had to be made, I would want to be part of it. Oh, that, thank you. And I have to thank that every member of the family that have allowed us. Thank you, Nirima. Thank you, Boniji. Thank you to all of you who have allowed us to kind of parent your babies and see them through this journey. And thank you for all members of the family who are here on Jahnvi and Ishan's family. Thank you to all of you, Sanjay, Anil, Kanu, everyone, all of you for coming here. All the babies here as well. I think it feels like a big family feeling. And we're going to open the questions to the house now, to Shashank, to Ishan, to Jahnvi. Any question you like that is related to the film, ladies and gentlemen. Hi. On your left, Ishan, Jahnvi. My name is Alok. Hello, sir. Ishan ko tum. She's directionally challenged, so she just feels I'm taking her case. ईशान को हम वेलकम बैक कह दिए थे, वेलकम बैक नहीं, वेलकम कह दिए थे कुछ दिनों पहले. जानवी वेलकम है बी टाउन में और हिंदी फिल्म इंडस्ट्री में. बहुत बढ़िया ट्रेलर है. और सैराट जब सामने हो तो उसके अडेप्ट की हुई फिल्म को करना मुश्किल था, आसान था, और क्या तैयारियां थी आप दोनों की? देखिए सर, एक दफा हमने फिल्म देख ली, उसके बाद शशांक ने हमसे साफ साफ कहा था कि बार बार फिल्म को दोबारा मत देखना क्योंकि कुछ हद तक इन्फ्लुएंस हो जाते हैं हम. और उसके बाद से हमने एक फ्रेश शुरुआत की और जैसे कोई भी फिल्म बनाई जाती है वैसे हमने प्रेपरेशंस किए. इनका तरीका है ख़ुद का फिल्म बनाने का, प्रिपेयर करने का, तो हमने बहुत सारी रीडिंग्स की. बाकी कास्ट मेम्बर्स से हमारी मुलाकात हुई, क्रू मेम्बर्स से हुई, और रिहर्सल्स किए हमने, और उसी फीलिंग को लेके हम सेट पर गए. और मैं कहना चाहूँगा कि बहुत ही लाइवली और खुशहाल, बहुत ही खुशी का एटमॉस्फेयर था सेट पे, और बिल्कुल भी प्रेशर फील नहीं किया हमने. और शायद ये बात मैं शशांक को क्रेडिट करना चाहूँगा कि उन्होंने कभी हमें ऐसा महसूस नहीं करने दिया कि
बहुत बहुत घबराने की बात है कि हम फिल्म को अडेप्ट करने जा रहे हैं. बस उन्होंने कहा कि अपना काम करो शिद्दत से, दिल से, और बहुत प्यार से हमने अपना काम किया. दैट्स इट. जानवी जी, मैं आ गई. आप क्वेश्चन को रिपीट करेंगे प्लीज? सॉरी. जब सैराट जैसी फिल्म हो, आपने देखी हो, वर्ल्ड वाइड उसका नाम हो, और उसका एक किरदार निभाना, अडेप्ट करता हुआ एक नया नई कहानी. जी, जो रिंकू राजगुरु ने आरजी के किरदार के साथ किया है, वो मुझे नहीं लगता कोई दूसरा एक्टर उसको छू भी सकता है. लेकिन पार्थिवी, जो मेरे कैरेक्टर का नाम है, वो आरजी के कैरेक्टर से बहुत अलग है. और मेरी कोशिश यही रही है शुरू से कि मैं मेरे किरदार को ईमानदारी से निभा पाऊँ. एंड शशांक हेल्प मी अ लॉट विद दैट. वी डिड अ लॉट ऑफ रीडिंग्स एंड Yeah, we worked on it. आज के 12 बजे के लिए PVR के ऐतिहासिक ऑडी 2 के लिए आप कितनी तैयार थीं? किस तरह की प्रिपरेशन थी? कोई प्रिपरेशन नहीं थी. आप देख सकते हैं मैं बहुत नर्वस हूँ. शशांक, इसमें आशुतोष राणा को लेना, क्योंकि वो काफी अहम किरदार साबित हो सकता था. जी. किस तरीके से उन्हें लिया गया, जरा बताएं. जी, मैं उनके साथ हम्प्टी शर्मा की दुल्हनिया में काम कर चुका हूँ. बहुत बेहतरीन एक्टर हैं और मैं उनसे बहुत प्यार करता हूँ. इन जनरली उनके साथ शूट करके भी बहुत मजा आता है. तो जब मैं उन जिस कैरेक्टर को वो प्ले कर रहे हैं उन्हें ढूंढ रहा था, मेरे पास एक ही चॉइस थी. मैं सीधा उनके पास गया स्क्रिप्ट लेके, और उन्होंने बिना स्क्रिप्ट पढ़े बोला, शशांक तेरे साथ तेरी फिल्म में मैं करूंगा ही करूंगा. बहुत मज़ा आया उनके साथ फिर से काम करके. और मैं ज़्यादा अभी और रिवील नहीं करूंगा वो क्या करते हैं फिल्म में, क्या उनका रोल है और डिटेल्स हैं. पर मुझे लगता है कि जब लोग ये फिल्म देखेंगे उन्हें उनके किरदार से फिर से बहुत प्यार होगा, और उनके अभिनय से भी. शशांक, मेरा सवाल आपसे यही. हाँ जी. ये हाय हाय हाँ जी हाँ जी. अगर हम सैराट की बात छोड़ भी दें, तो मंसूर खान जी ने बनाई थी कयामत से कयामत, और संजय लीला भंसाली की रामलीला. तो इन सबों ने अलग अलग बैकड्रॉप लिया. एक गुजरात का था, एक राजस्थान का था, जो सैराट खुद महाराष्ट्र का है. आपने हरियाणवी लिया है? हरियाणा नहीं जी, मैंने मेवाड़ी लिया है, उदयपुर का. हाँ, अगर आपने राजस्थान का भी लिया है, तो उस किस तरह से आपने जो लोकल थिंग्स हैं उनको उसमें डालने की कोशिश की है, और किस तरह से ये कुछ अलग है सैराट से? जी, मैं खुद राजस्थानी हूँ, मैं मारवाड़ी हूँ, तो मुझे थोड़ा बहुत उस रीजन के बारे में थोड़ी बहुत जानकारी है. मैं वहाँ पर जा चुका हूँ, ट्रैवल कर चुका हूँ, रह चुका हूँ, और मेरे सब रिलेटिव्स वहाँ के हैं. तो इमिडिएटली जब मैंने सैराट पिक्चर देखी थी और जब मैंने सोचा था कि मैं इसे अडेप्ट करूँगा, वो रीजन ऑलरेडी मेरे दिमाग में आ गया था. मैं वहाँ के कॉन्फ्लिक्ट से वाकिफ हूँ, वहाँ पर कैसे लोग बिहेव करते हैं, उनकी बोलचाल क्या है, उससे वाकिफ हूँ. तो वो एक नेचुरल डिसीजन था मेरे लिए. और क्या अलग है, मैं क्या बोलूँ, आप लोग देखिएगा फिर आप लोग बताइएगा क्या अलग है. हमारी तरफ से हमने बहुत कोशिश की है टू बी ट्रू टू द स्टोरी. ज़बरदस्ती कुछ अलग करने की कोशिश नहीं की है कि हमें कुछ अलग बनाना है. वो ऑलरेडी इतनी ग्रेट फिल्म है कि उसे अडेप्ट करना के लिए यू हैव टू बी सेंसिटिव व्हेन यू डू इट. तो आप लोग बताइएगा आपको क्या अलग लगा. हमने हमारी तरफ से ऑनेस्टली जो हमें फ्लो ऑफ स्टोरी या जो कहानी की स्टोरी लगी, वैसे हमने उसी हिसाब से ये पिक्चर बनाई. जानवी, जब फिल्म का मुहूर्त हुआ था राजस्थान में, तो श्री मैम भी वहाँ पे थे. आप किस तरीके से याद करते हैं, और आज का काफ़ी अहम दिन है, पापा भी आए हैं, फैमिली भी आई है, हाउ यू गोना डेडिकेट दिस? नमस्कार, मैं रेखा खान, आप सबको आपके लेफ्ट साइड. हाँ, आप सबको मैं बहुत बहुत बधाई देना चाहूँगी. ट्रेलर बहुत अच्छा है, बहुत सारी शुभकामनाएं. जानवी, आपसे ही सवाल है. हम लोग ये बहुत जानना चाहते हैं कि कौन सी श्री जी की टिप्स हैं या एडवाइस हैं जो आप अपने करियर में आगे ले जाएंगी, क्योंकि आप जो कहते हैं ना कि वो झलक जो है वो बहुत खूबसूरत है और बहुत अच्छा लग रहा है ट्रेलर, लेकिन इस चीज़ को आप कैसे आगे देखेंगी, क्या टिप्स आप उनके याद रखेंगी अपने एक्टिंग करियर में? फर्स्टली थैंक यू. The biggest and I think the most helpful tip that she's given me is to work hard and to feel every emotion, and I think that I've tried to do that. So yeah. And Ishan aur Janvi, ek aur sawal hai. Dhadak jo hai wo kehte hai na ki dil, dimag aur jaan ye sare kuch kurban kar dene wali ek prem kahani hai. Aap dono young hai, happening hai. Aap log pyar ko kis tarah se dekhte hain?
क्या आप लोग मर मिटने वाले प्यार पे यकीन करते हैं? भारी सवाल पूछा। नहीं, कैरेक्टर ही ऐसा है, हम सबको पता है कि सैराट किस तरह की फिल्म है, कैसे वो लोग प्यार में कितने हद तक जा सकते हैं। आप लोग दोनों यंग हैं, तो ये सवाल आप लोगों से तो बनता ही है। ऐसा नहीं, मेरी उम्र में भी लोग मर मिट सकते। तो ये जानने सिर्फ जवान लोगों पर हक नहीं है प्यार पे। बिल्कुल, मेरा भी हक है, आपका तो भी है। इसीलिए तो आप क्या मर मिटेंगी प्यार पे? बिल्कुल, मैं मर मिट चुकी हूँ, मतलब हम दिल दे चुके। अच्छा जी, तो जानवी और ईशान, मैं आपसे जानना चाहूंगी, आप लोग प्यार को किस तरह से देखते हैं? लव, आइडिया ऑफ लव या लव, क्या डेफिनेशन है? Love is friendship, बोल दो। Love is friendship। हाँ, प्यार दोस्ती है। प्यार दोस्ती। नहीं नहीं, ये तो आप लोगों ने इतनी सीरियस उसको बहुत बहुत हल्का सा कर दिया। धड़क, जिस तरह की धड़क का मूड है। माहौल कुछ ऐसा है मैम। ईशान, आप अच्छा, बेइंतहा इश्क के बारे में आप क्या कहना चाहेंगे? ये था उनका सवाल। देखिए, प्यार और मोहब्बत पे तो हमारी जिंदगी कुर्बान है। हम जो कुछ भी हैं, it's because of the love of our parents and our friends and our peers and so I think love is everything. जी, करण, आपसे एक सवाल है। बहुत सारे नए टैलेंट्स को आप इंडस्ट्री में लाए हैं, लेकिन जब इस तरह के जो स्टार सन्स हैं या नए टैलेंट आते हैं, उस वक्त आपको सबसे ज़्यादा किस चीज़ का ख्याल रखना पड़ता है? सबसे ज़्यादा कौन सी चीज़ आपके लिए अहम होती है? कि वो अपने नाम के आगे जा सके और अपनी खुद की पहचान बना सके। यही हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है और यही उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, क्योंकि आजकल नाम के बारे में इतना कुछ चर्चा हो रहा है, सब नाम के पीछे पड़े हैं, ये भूल जाते हैं कि नाम के पीछे भी मेहनत है, दिल है, लगन है, जोश है, जुनून है। उन सबको मद्देनजर रख के सबको फिर डिसाइड और तय करना पड़ता है कि आसान नहीं होता कैमरा के सामने को फेस करना, ऑडियंसिस को फेस करना, यहाँ ऐसे मीडिया को फेस करना मुश्किल काम होता है। ये बच्चे हैं और हमेशा हम कोई टैग डाल देते हैं, कुछ वर्ड यूज करते हैं, जैसे आज सीजन का वर्ड या दो साल चला है ये शब्द, वो शब्द मैं का इस्तेमाल भी नहीं करूंगा क्योंकि मैं फिर बढ़ावा दे रहा हूं उसी कॉन्सेप्ट को। बस यही कहना चाहूंगा कि लोग यहां उस शब्द की वजह से नहीं है, अपनी मेहनत की वजह से। तो करण और पूरी टीम, मतलब इस फिल्म को हम लोग बहुत अच्छे से कई बार हम लोगों ने देखा है, सुना है, खूब पढ़ा है इस बारे में। तो इस फिल्म को हमने खूब देखा है, सुना है, पढ़ा है, खूब चर्चा हुई है, लेकिन उसके बाद भी जब इस फिल्म का ट्रेलर हम देख रहे थे तो बहुत ज़्यादा खूबसूरत है, और जब भिंगाट गाना बजता है तो सचमुच दिल धड़कने लगता है, धड़क धड़क। और इस आपके इस ट्रेलर की तारीफ इसलिए भी बार बार मुझे लगता है हर किसी को करनी चाहिए, एक बार हो गई तो नहीं, क्योंकि आपका जो नर्वस स्ट्रेन है, जो आपकी पहली फिल्म है, वो खत्म हो जाए, जो नर्वस है आपके अंदर, क्योंकि बहुत खूबसूरत ट्रेलर है। और पहली बार जब जानवी से हम लोग मिले थे कभी, तो एक मैगजीन का लॉन्च था, तब वो हिंदी नहीं बोल पा रही थी, लेकिन आज जब वो राजस्थानी बोल रही थी तब लग रहा था कि बहुत काम किया उन्होंने भाषा पे। आपके मुंह में घी शक। तो मैं चाहूंगा कि आप राजस्थानी भाषा में अपनी फिल्म के बारे में कुछ बताएं, ताकि वो हमारे लिए भी, हम दिखा सके लोगों को कि वो सच में भी बोलती है, फिल्म के लिए भी नहीं कहा उन्होंने। एक लाइन है तो बोल दो, पूरी चर्चा करने की जरूरत नहीं है यहाँ। मने मेवाड़ी आवे। हाय जानवी, ईशान, दिस इज वैशाली चंद्रायो। हाय वैशाली, माय क्वेश्चन इज इफ यू कुड शेयर विद अस द फर्स्ट डे ऑफ शूट योर डेब्यू फिल्म जानवी, व्हाट, हाउ वाज द फर्स्ट डे एंड लेटर अबाउट द किसिंग सीन एज वेल। द फर्स्ट डे वाज अ लॉट ऑफ फन। आई थिंक दैट वी वांट दैट नर्वस बिकॉज़ शशांक हैड ऑलरेडी, you know, established a very safe environment for us. We were already feeling like a family, but so it was just fun. I was just really excited to be in front of the camera. I remember I didn't sleep all night. Yeah. And then, yeah. Neither did I. And it was just generally a very euphoric environment because we began with Yaad Lagla, and he was playing the song on soundtrack as we were shooting. So, after having done a scene, we started shooting that, and I remember asking Shashank multiple times that is it okay, are we getting what we wanted, because we were having so much fun that I forgot we were working. We were just improvising, and well, not that improvised, sorry, the director was sorry. How many retakes, Shashank, if you could tell us about what? The first scene? Yes. I actually said okay at the very first shot, and then everyone panicked and said, "Arey, ek aur to le lo safety ke liye." So I think the first one was like, we're ready to go. We've rehearsed the film a lot. We've worked very hard on it. So I don't think so. Humme se koi itna nervous tha.
तो हम, मैंने तो पहले ही बोला ओके मूविंग ऑन, बिकॉज जैसे करण ने कहा मेरे को लगा मेरे को टाइम पे पिक्चर खत्म करनी है पर नहीं, आई थिंक ज्यादा टेक्स नहीं लिए किसी ने भी, एंड इट वेंट ऑफ रियली वेल, इट्स वेरी फॉन्ड मेमोरीज ऑफ डे वन. वी हैव लास्ट टू क्वेश्चंस लेडीज एंड जेंटलमैन. हेलो करण जौहर जी. हां जी. आरती सक्सेना. यहां यहां यहां. जी नहीं, अब तक तो हमारी मुलाकात करनी होगी, जब हमारी फिल्म तैयार होगी तो वी विल मेक श्योर दैट ऑल द टू टीम्स मीट एंड सी द फिल्म टुगेदर. करण जौहर जी, आरती सक्सेना. हेलो To answer your question, के you know बहुत बड़ी risk थी कि नहीं, तो होते हैं हर film बनाने में risk तो होती है, risk factor तो जरूर आ जाता है, but I think जो अगर आपने Syrat देखी है तो वो it's about innocent love, पहला प्यार, और I think उससे depict करने के लिए वो innocence की बहुत जरूरत होती है, for that you need first time talent, तो इसलिए मैंने जब, और to answer your second question, जब दोनों से मैं मिला, मैं इनफैक्ट मैंने ईशान को की तस्वीर देखी थी, उनका इंस्टाग्राम पे कुछ उसके वीडियोस देखे थे, तो मैं उस वक्त एक जो एक शो जज कर रहा था शाहिद के साथ, तो मैंने बस शाहिद से कहा कि आई वांट टू मीट योर ब्रदर, एंड वो एक्चुअली वन डे ही जस्ट हैपेंड टू बी ऑन सेट टू विजिट शाहिद, और मैंने उसको दूर से देखा और मुझे पता चल गया कि ये है, इसमें बात है, बॉडी लैंग्वेज में, आंखों में, एक एक उसकी पर्सनैलिटी में एक बात है, और आई थिंक वही इंस्टिंक्ट आयरोनिकली मुझे शशांक की भी हुई जब वो मेरे कैबिन में आए थे मुझसे मिलने, तो मेरा ये यही है कि इंस्टिंक्ट बेस्ड वो पहली फीलिंग जो आ जाती है हमारे जहन में, वो आई थिंक ऑलवेज डिक्टेट्स मोस्ट ऑफ माय डिसीजंस. विद जानवी, मनीष मल्होत्रा ने जानवी ऑलमोस्ट उनके मैं हमेशा बोलता हूँ मनीष उनके फैशन फादर है, और बहुत करीबी रिश्ता है उनका जानवी की परिवार के साथ, तो मनीष बहुत बातें करता था जानवी के बारे में, एंड यू नो आई ऑलमोस्ट फेल्ट लाइक आई न्यू हर एज वेल, सो वन डे आई हैपेंड टू जस्ट यू नो गो एंड मीट हर फैमिली, एंड उसके बाद मैं जानवी से अकेले में मिला, और मेरे पास कुछ ऐसे कविताएं थी, कुछ ऐसे डायलॉग्स थे, बस मैंने कहा बैठे बैठे बस ऐसे तुम पढ़ लो, और मैंने उसकी आंखों में वो एक एक्साइटमेंट देखी, एक बड़े पर्दे को फेस करने की एक एक बहुत बहुत बेकरारी एक एक्साइटमेंट, और मुझे पता चल गया कि जस्ट लाइक हर अमेजिंग लीनियज ये भी बड़े पर्दे में बहुत छा सकती है, एंड शी विल शाइन, एंड दैट वाज द रीजन व्हाई वी डिसाइडेड टू गो अहेड एंड मेक दिस फिल्म. मेरा सवाल जानवी से, जानवी जी यहां यहां यहां. हेलो हेलो जानवी जी यहां पे. लास्ट सवाल है लेडीज एंड जेंटलमैन. मेरा सवाल आपसे है कि फादर्स डे है अभी 17 को, और आपके डैडी आपके साथ है, और एक तरह से वो आपके आज का आदर्श है, सब सपोर्ट दे रहे हैं, तो आप, मेरा सवाल ये है कि आपके डैडी ने आपको क्या टिप दिया एज ए हीरोइन? वो मेरे लिए था ये सवाल. या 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 नहीं, मेरे लिए था, मैं हीरो नहीं तो लगता. सॉरी सॉरी सॉरी. फादर्स डे रिलेटेड जी, हाँ, पापा ने एक्चुअली कोई टिप नहीं दिया लेकिन बहुत सारा प्यार दिया है मुझे, एंड अ लॉट ऑफ सपोर्ट एंड एनकरेजमेंट, एंड आई थिंक दैट मींस मोर देन एवरीथिंग. थैंक यू लेडीज एंड जेंटलमैन, थैंक यू, एंड आई हैव टू अगेन टेक अ बीट बिफोर वी कॉल दिस. आई हैव टू टेक अ बीट टू थैंक ऑल द फैमिलीज. थैंक यू अनिल, थैंक यू हर्ष, थैंक यू बोनी जी, थैंक यू नीलिमा जी, थैंक यू मैम, थैंक यू वेरी मच फॉर बीइंग हियर. Thank you, Sanjay. Thank you, Kannu. Thank you, Mahib. Thank you, Antra. Thank you to all the bachas. Thank you, everybody. Thank you, Rumi ji. Thank you for being such a big support. Thank you for even seeing the film. And I have to say, again, we're going to leave you to the photo opportunity. Thank you for joining us. And thank you. And Boni ji, thank you very much. Thank you for everything. Thank you, Karan.